हेलो दोस्तों, आज मैं कॉफ सिरप जूनियर लेकर आ गया हूँ। कॉफ सिरप जब बच्चे खांसी होता है, खांसी के मारे बच्चा सांस रुक जाता है, दम फूलने लगता है, तब बच्चे का उपयोग आप खांसी के उसमें इस कॉफ सिरप जूनियर जो है इसका उपयोग कर सकते हैं। बच्चे का एज के हिसाब से आप कॉफ सिरप जूनियर का उपयोग कर सकते हैं। ये बहुत ही लाभदायक सिरप है, आप इसका उपयोग करें, आप बच्चे का खांसी दूर करें। अगर आपको बच्चे का खांसी का दवा लेकर आए मार्केट से, अगर आपको इसका डोज पता नहीं है तो आप हमको कमेंट करें,